वालेकुम। देखो गाइस कितना बारिश हो रहा है भाई। पूरा पानी में पानी पानी हो गया है। पूरा 24 घंटा हो गया बारिश का ना। 24 घंटा बारिश हुआ है भाई। थोड़ा थोड़ा बारिश हुआ है, बहुत ज़बरदस्त बारिश हुआ है। अभी भी हो रहा है, देख लो ये। और देख लो भाई, गाड़ी वाड़ी धुलने का कोई टेंशन नहीं है। पूरा बारिश में मज़ा ले रहे हैं घूम घूम के। देख लो, ज़बरदस्त लग रहा है, मस्त नज़ारा है।